भारत को बहुत आगे ले जाकर खड़ा किया। सबसे पहले 60 करोड़ गरीब, दलित, आदिवासी पिछड़ों के जीवन के अंदर उनके जीवन स्तर को उठाने के लिए प्रयास किए। ये क्या है? कुछ भी। दूसरी बात, इतने बड़े देश के अर्थतंत्र को एक ही धारा में लाने का काम ये 2014 से 19 के बीच में किया गया और $5 ट्रिलियन की इकोनॉमी का एक लक्ष्य रखकर हम आगे बढ़े। झूठ बोलो, बार बार झूठ बोलो। 60 करोड़ गरीब परिवारों के घर में बैंक अकाउंट नहीं था। लगभग 36 करोड़ बैंक अकाउंट खोल दिए गए। 2.5 करोड़ लोगों से ज्यादा लोगों को घर दिया गया। 10 करोड़ से ज्यादा लोगों के घर में बिजली पहुंचाई गई। 10 करोड़ घरों के अंदर शौचालय पहुंचा गया। अरे बस कर भाई, रुको जरा, सब्र करो। 50 करोड़ लोगों को प्रधानमंत्री आयुष्मान भारत योजना के तहत 5 लाख तक का पूरा स्वास्थ्य का खर्चा भारत सरकार की ओर से देने की योजना लेकर आए और आज करोड़ों लोग इसका फायदा उठा। यही नहीं, अभी और सुनिए। इस प्रकार से गरीब के जीवन के अंदर एक नई आशा का किरण प्रगटाने का, एक आत्मविश्वास को आरोपित करने का